नमस्कार दोस्तों, मौसम परिवर्तित हो रहा है। ऐसे में सर्दी, खांसी, जुखाम, छाती में बलगम जमना जैसी कई परेशानियां बच्चों को, बड़ों को होती है। ऐसे में दवाई बाहर से दवाई लाने की जगह यदि हम किसी घरेलू नुस्खे का प्रयोग करें तो वो काफ़ी कारगर होता है, जिसके लिए आपको 3 चीज़ों की आवश्यकताएं होंगी। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन में देख पा रहे हैं, तुलसी, अदरक और तीसरी इसमें इम्पॉर्टेंट और बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ है, वो है जायफल। जी हाँ, ये तीनों ही चीज़ें हमें खांसी, जुखाम, सर्दी में बहुत रिलैक्स देती हैं। अब इसके लिए आपको करना क्या है कि अदरक का छोटा सा टुकड़ा लेकर उसे कद्दूकस करें। जी हाँ, जिस तरह आप अपनी स्क्रीन में देख पा रहे हैं। दोस्तों, पूरी विधि जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। आप देख सकते हैं थोड़ा सा यहाँ पर मैंने अदरक को कद्दूकस करके अपने पास रख लिया है। वहीं पर जायफल लीजिए। जायफल को भी आप इस तरह से कद्दूकस करके रख दीजिए। दोस्तों, इनमें गर्माहट होती है और इन दोनों ही चीज़ में इस तरह की प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो कि हमें सर्दी, खांसी, जुखाम, एलर्जी जैसी समस्याओं में बहुत हेल्प करती है। इसके बाद आपको चाहिए होगा 1 कप पानी। जी हाँ, 1 कप पानी साफ भगोने में रखकर इसे आप गैस या इंडक्शन में रखकर इसे गर्म कीजिए और इसमें तुलसी के पत्ते, लगभग 10-15 तुलसी के पत्ते, जायफल और यहाँ पे आप अदरक डालकर इसे उबालिए। दोस्तों, यदि नाक ब्लॉकेज की समस्या है तो ऐसे में जब ये पानी उबले, इसे पूरा खौलाने के बाद इससे जो उठने वाली भाप है, जी हाँ, इस भाप को आप अपने सर के ऊपर चद्दर रखकर या टॉवल का यूज़ आप कर सकते हैं। इसकी भाप का सेक लेने से आपको ब्लॉकेज, नाक ब्लॉकेज या छाती में बलगम जमने की समस्या दूर होती है। दूसरा, आप जब इसको अच्छे से खौला दें, बिल्कुल बढ़िया से, यानी जब 1 कप पानी का आधा कप पानी यह बचे, काढ़ा बचे, तो आप इसे एक साफ छन्नी से छानकर कप में अलग कर लें। जी हाँ, कप में बनाकर अलग कर लें। यदि कोई बड़ा बच्चा या बड़ा इसका सेवन करना चाहे तो वो कर सकता है, क्योंकि बड़े गरम अपने हिसाब से ले सकते हैं। यदि आप अपने छोटे बच्चे को इसका सेवन करा रहे हैं तो इसे थोड़ा ठंडा होने का इसका यूज़ करें। छोटे बच्चों को 1 चम्मच सोने से पहले, इसका प्रयोग छोटे बच्चों के साथ सोने से पहले करें तो इसका रिजल्ट बहुत अच्छा देगा। इस वीडियो को देखने के लिए